टाउन थानारू 300 मीटर दूररू जबत होईछि कप सिरप। आ पछरे रहिछंती जणे लेडी डॉन। तेबे एबे अपराध रे भी पुरुषों को ताल देलेनी महिला माने। संबलपुर पालटिछि एबे बेआईन कप सिरप हब। संबलपुर युवक मानक सह महिला माने भी लिप्त रहउछंती बेआईन कप सिरप निशा कारोबार रे। सकाळ समय संबलपुर एसपी 10,800 बोतल बेआईन कप सिरप जबत करने सह 26 जन को गिरफ्त करथिबा सूचना दिथिबा बेले टाउन थानारू 300 मीटर दूर रे थिबा रिजर्व पुलिस सम्मुख अग्निशम केन्द्र पार्श्व थिबा साहू कॉलोनी रु 5,500 बोतल बेआईन कप सिरप आउथरे जबत होछि। देखो आज सकाଳେ तो आम एसपी संबलपुर साहेब गोटे देते से 10,800 बोतल आम सीज होकर आहरी गोटे आम इनफर्मेशन थिला जोटा कि आम गत पर दिन गोटे आम अठापल्ली थाना गोटे केस होता निखिल मुंडा फरवर्ड होता से कन्फेस करथिला जे से केस रोहन खान बोली जो रही दलईपड़ार ताठू से माल आनी आम रोहन खान को भी परदिन धरती काली फरवर्ड कराई सी तार खबर देता आमको जे आमर माल से टंका पठेची माने वेस्ट बेंगल को जो सौरभ बोली जने पाखु पठेची जो डीलर पाखु एवं सेठू माल आसीबो एवं दिने दि दिन भीतर ट्रक रे से माल पठौची संबलपुर को। तो सही खबर पाइला परे आमर एसपी आमर संबलपुर साहेब को जनइथिलु एवं से तांको हिसाब रे आमर टीम फॉर्मेशन हेतिला एवं सब जो नाका पोस्ट देखिथिबे जनरल इलेक्शन पे सब जगह नाका पोस्ट लागिछि सेथिरे आमर सब जगह इनफॉरमेशन भी दिया हेतिला एवं गतकाली आम जोटा धरी से आज फरवर्ड होती एवं आज पुणी जो मालटा पलि आसाला साहू कॉलोनी पाखु से ट्रक रे आसाला माल एवं गोटे भरना गाड़ी और गोटे मारुति 800 से अनलोड करके सप्लाय देवाई जो ये कहते से टाउन आईसी और स्टाफ से धरती से 5,500 बोतल कप सिरप सीज होती टोटाल गाड़ी 4टा गाड़ी 3 गोटे ट्रक 2टा 4 चकिया गाड़ी और गोटे मोटरसाइकिल सीज भी होती एथिरे जोटा अच्छी माने ए जो होली पाई एवं जो कमिंग जो जनरल इलेक्शन आसथिरे निशा द्रव्य को यूज करने माने एते ह्यूज मात्रा रे मगैथिले। या सहित घटना रे टाउन थाना पुलिस 7 जन अभियुक्तों को गिरफ्त करछि। अभियुक्तों मानक मध्य जड़े महिला अभियुक्त रहितबा सूचना रहिछि। या सहित घटना रे गिरफ्त होइतबा अभियुक्त मानक ठारू गोटिए ट्रक गुड 2टी 4 चकिया गाड़ी सहित मोटरसाइकिल भी जब्त होइछि। पुलिस सूचना अनुसार आज टाउन पुलिस विश्वस्त सूत्रु खबर पाई टाउन थाना अंतर्गत साहू कॉलोनी रे होली तथा साधारण निर्वाचन में चढ़ा दाम रे बिक्री करने उद्देश्य आसथिबा कप सिरप को चढ़ाऊ करी जबत करथिला। आउ ए बेआईन कप सिरप को अभियुक्त माने पश्चिमबंग किणी संबलपुर को बिक्री करने आनुथबा सूचना दैछन्ती पुलिस। संबलपुर मानस साहू रिपोर्ट प्रतिनिधि।